जापानी ज्वरर कराल चित्र मालकानगिरीवासी मनरू न लिभुणु एवं पुणी मालकानगिरीवासी डराऊँच मारात्मक अजणा रोग। कालीमेला ब्लॉक तमानपाली गाँव में गत 15 दिन में 6 जन कल शिशु आखि बुझा एबे भी अनेक शिशु आक्रांत थिबा जणा पड़िछि। सामान्य ज्वर सहित बदहजमी और ठंडा जहाँकि शिकार होई ए पिला माने प्राण हराउथुबा बेले एजाए शिशु मृत्युर प्रकृत कारण जणा पड़िछि। गणमाध्यम एने खबर प्रसारण पर मालकानगिरी सीडीएमओ नेतृत्व में कोरापुट मेडिकल कॉलेज एक टीम तामानपाली गाँव को जाई स्थितिर अनुध्यान कर तीन जणिया डाक्तरी दल तामानपाली गाँव को जाई माँ और नवजातक रक्त कफ नमूना संग्रह कर तेज प्राथमिक अनुसंधान शिशु मैंने ब्रोंको निमानिया पीड़ित हो प्राण हराउथुबा कहते विशेषज्ञ दल। तेज गाँव में छोट छोट पिला माने अपपुष्टिर शिकार होइतबार चित्र कनक न्यूज कैमेरा कैद होइछि। तेबे घटना को सचेतनतार अभाव बोली कही घंट घोड़ेबा पाई चेष्टा करुछथि सीडीएमओ। सेबडे शिशु मृत्यु को नहीं भयभीत होई पड़ितबा अंचल में अंगनवाड़ी केन्द्र में दिन को 2 बेला रंधा खाद्य दिया जाउछि एवं लोक सचेतन करा जाउछि। वर्तमान आमर माँ मानकर सचेतनता एवं परिवार अन्य सदस्य मानकर सचेतनता पई तांको आमे घर को घर बुलिकी सचेतन करुचे एवं जो मैंने गर्भवती माँ अच्छा जो मैंने प्रसूति माँ अच्छा जो आमर शिशु मैंने रही आमर गोटे स्पेशल फीडिंग कार्यक्रम आज आम से आरंभ करूँ से खाद्य देवार बंदोबस्त करा ये रोग आमर एनसेफालाइटिस रु पूरा संपूर्ण भाव अलग यार एनसेफालाइटिस संगे किसी रिलेशन ना यहाँ हूँ प्राइमरली बिकॉज ऑफ ब्रोंको निमोनिया जोटा कहती आउ गोटे केस रे आमे देखिवा कि जोठी कि माँ माने छुआ को बहुत समय ताको खाइबा को न देइचंदी तो ता फल रे कि से शिशु एस्पिरेट करची क्षीर एस्पिरेट करची तो सेटा होची आमे दरकार कि तांको अवेयरनेस करिया को लोकन को कि एटा जापानीज एनसेफालाइटिस रोग नुहे एटा संपूर्ण भाबे अलगा प्रकार रोग आथिरे कफ अच्छी फीवर होची ए सब दिन होची अलगा प्रकार लक्षण आदि न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लिकेशन और न्यूरोलॉजिकल सिम्पटम किछि देखा जायनी। प्रकृति रे सचेतनता अभाव पे ये जिनस होईची जदि जेते बेले गोटे छुआ बा अन्यान्य किए जदि किसी ज्वर बा किसी तार देहर किसी परिवर्तन होची किसी रोग रे संक्रमित होची ताको जदि इमिडिएटली चिकित्सा करा जाय परिबो से कंट्रोल होई परिबो। तेज निहाती भाव में 15 दिन में 6 जन पिलांकर प्राण गलानी तो कोठी ना कोठी गोटे जापानी ज्वर को नहीं पुणी थे सामना को आसुची ए घटना जे जापानी ज्वर पुणी फेरिनी तो किंतु वर्तमान समय जो डाक्तरी टीम सेठारे पहुंची से माने ब्रोंको निमोनिया बोली जहाँ प्राथमिक भाव में सूचना मध्य देउछंती यह जापानी ज्वर नुहे बोली। अधिक आलोचना करबा देवव्रत साना प्रतिनिधि आम सहित रही देवव्रत निहाती भाव में मालकानगिरी रे शिशु मृत्यु पुणी जदि ज्वर जो पिलांकर मृत्यु होची ताले कोठी ना कोठी जापानी ज्वर फेरिला कि गोटे एभली आशंका भी सामना को आछि। जदिओ डाक्तरी टीम वर्तमान समय प्राथमिक भाव में कहछंती एहा ब्रोंको निमोनिया किंतु कौन लगुछि वास्तव में पिलांक सहित घटुछि कौन जहाँ फल कि 15 दिन में 6 जन पिला आखि बुझिलेनी। निश्चित भाव में विजयलक्ष्मी मालकानगिरी जिलावासी को पुनर्बार यह घटना आतंकित करने स्वाभाविक। गत 2 वर्ष पूर्व ही 150 रु ऊर्ध्व शिशु जापानी ज्वर में प्राण हराइथिले। पुनर्बार मालकानगिरी जिलावासी को भयभीत करुच्ची तमानपाली घटना। पुनर्बार मालकानगिरी जापानी ज्वर फेरी कि एने मालकानगिरी जिलावासी आतंकित। तेरे ग्राउंड जीरो रु आम जो स्थिति अनुध्यान करूँ आज पहुँचीलु सेठारे गोटे अपपुष्टिर चित्र आम देखा पाइलु जो सब पिला आंगनवाड़ी केन्द्र में अणा जाइथिला। आज मालकानगिरी सीडीएमओ नेतृत्व में कोरापुट मेडिकल कॉलेज एक 3 जणिया डाक्तरी दल सेठारे पहुँची से निकट में जो अंगनवाड़ी रे जो शिशु मानक अणा जाइथिला माँ मानक अणा जाइथिला से स्पष्ट बारी हो पड़ता गोटे अपपुष्टिर चित्र सीधा सड़क देखा मिलूला। जहाँ अंगनवाड़ी केन्द्र पक्षर कहुच्छी विभिन्न प्रकार पदक्षेप ग्रहण करा रंधा खाद्य दि जाऊँगी पुष्टिकर खाद्य दि जाऊँगी ताजे केवल कागज कलम रे सीमित ता स्पष्ट बारी हो पड़ता जो सब शिशु मानक देखिले आप स्पष्ट भाव में अनुमान करें केमी पुष्टिकर खाद्य से पाँच अंगनवाड़ी चित्र आम देखीचु और देखु केमी रंधा खाद्य से प्रस्तुत करा डालमा प्रस्तुत होची सेठारे किंतु डालीर अभाव रही यथेष्ट डालीर अभाव रही डालमा केमी आप स्पष्ट अनुमान करें विजयलक्ष्मी केमी पुष्टिकर खाद्य एम मिलूँ और जो अंगनवाड़ी और विभिन्न जो योजना रही केमी दुर्गम अंचल कार्यकारी होची। विशेषकर तमानपाली कथा जदि कहवा गत 15 दिन भितर 6 जन शिशु प्राण हराई जहाँ प्राथमिक सूत्र प्रथम सीडीएमओ कहते अपपुष्टि और एलबीडब्ल्यू अर्थात लो बर्थ वेट जो पिला
प्राण हर कथा कहते आज किंतु सीडीएमओ कहते सचेतनतार अभाव जो एम प्राण हरुंट जितेबाला निहाती भाବରେ प्रथमे କହିଲେ ଯେ ଯୋଉ କଥା ମଧ୍ୟ ଦେବବ୍ରତ ଆପଣ ସୂଚନା ମଧ୍ୟ ଦେଉଥିଲେ ତ ପ୍ରଥମେ କିଛି ଅଲଗା କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ସଚେତନତାର ଅଭାବ ବୋଲି ସିଡିଏମଓ କହୁଛନ୍ତି ପ୍ରକୃତରେ ସଚେତନତାର ଅଭାବ ନା ପିଲାମାନେ ଅପପୁଷ୍ଟିର ଶିକାର ହେଇଛନ୍ତି निश्चित भाव में जदि विजुअल्स किसी आप देखिपे विजयलक्ष्मी विजुअल देखिए आप अनुमान करें गाँव में एवं 7 ରୁ 8 पिला रही से अपपुष्टिर शिकार होती गतकाली मालकानगिरी स्थित एनआरसी सेंटर अर्थात पुष्टि साधन केन्द्र को गोटे छुआ को पठा जाता आज जो विजुअल्स आप चित्र जदि देखिपे से सीडीएमओ तुरंत पुष्टि साधन केन्द्र जो मालकानगिरी रही सेठारे नवाक तागिद कर जो स्वास्थ्यकर्मी मैंने रही जो अभिभावक मैंने रही बारंबार कहुई जदि ये शिशु को आप पुष्टि साधन केन्द्र को न नेबे ताले हुए तो आगामी दिन में आहरी असुविधार सम्मुखीन हो पारती और ग्रामवासी को किभली भाव में बर्तमान सचेतन करा जाउची तार जदि विजुअल्स मध्ये आपण देखि पारथबे केमिति अंगनवाड़ी एवं सीडीपीओ विभाग जो सीडीपीओ समेत जो जिला मंगल विभाग जो अधिकारी किंबा कर्मी माने रहिसंती घर को घर बुली लोकन को सचेतन कराउछंती घर को घर बुली लोकन को सचेतन मध्ये करूछंती व्यवस्था कर दिया जायछि जो कथा आपण कहउतिले निहाती भाव में किंतु वर्तमान समय डाक्टरी टीम पहुंची छंती पिलांकर चिकित्सा करुछंती एवं रक्त एवं कफर नमूना भी निया जायछि परीक्षा पाई बहुत बहुत धन्यवाद देवव्रत आपनकर तमाम सूचना पाई।